A very good morning to all students. Once again, we are coming to introduce a new topic of class 12th accountants. As you know very well, in the last video, we discussed a lot of topic related to the issue and forfeiture of share. In the last video, we already discussed what are the journal entries should be passed at the time of the forfeiture of the share and the reissue of the share. So in this video, we solve a lots of practical problem related to the forfeiture and reissue of share. Okay, because you know very well, last video mein aap logon ne discuss kar liya, hum logon ne milkar discuss kiya tha ki what are the journal entries will be passed at the time of the forfeiture of share. When we are talking about the forfeiture of share, so you know very well, when any shareholder failed to pay the allotment or calls money, in this situation, company have an option, board of director have an option to forfeit the such share on which allotment or calls money are outstanding. Number second, after the forfeiture of the share, board of director have an option to reissue of such share. यानी कि फॉरफीट करने के बाद डायरेक्टर्स के पास ये ऑप्शन होता है कि वो शेयर को क्या कर सकते हैं, रीइशू कर सकते हैं टू द अनदर शेयर होल्डर एंड इट विल बी नोन एज द रीइशू ऑफ द शेयर. इट मींस द फर्स्ट स्टेप इज कॉल सिनेरियर, सेकंड स्टेप इज द फॉरफीचर ऑफ द शेयर, जब आप पैसा नहीं दोगे. आफ्टर द फॉरफीचर ऑफ शेयर कंपनी के पास ऑप्शन क्या है कि वो शेयर को क्या कर सकता है, मार्केट में रीइशू कर सकता है. ओके, एंड आफ्टर द रीइशू ऑफ शेयर बैलेंस इन द फॉरफीचर अकाउंट, यानी फॉरफीचर अकाउंट में जो भी बैलेंस बचेगा इट विल बी ट्रांसफर टू द कैपिटल रिजर्व अकाउंट. ओके, इज दैट क्लियर? सो लास्ट वीडियो में हम लोग ने पूरी जर्नल एंट्री डिस्कस कर ली है. सो इस वीडियोज में, इस क्लास में हम लोग डिस्कस करेंगे द वेरियस प्रैक्टिकल प्रॉब्लम रिलेटेड टू द फॉरफीचर रीइशू एंड द बैलेंस अमाउंट विल बी ट्रांसफर टू द कैपिटल रिजर्व अकाउंट. सो लेट अस स्टार्ट द प्रैक्टिकल प्रॉब्लम. सो द फर्स्ट प्रैक्टिकल प्रॉब्लम of your book is question number 36. According to the question number 36, a company issued 5000 share. Company ne kitna issue kiya? Company ne issue kiya 5000 share of rupees 10 each at a premium of 2 per share, payable as rupees 5 including on application, 5 on allotment and balance on calls, which was duly made. A shareholder to whom 100 share were allotted failed to pay the allotment and calls money. यानी कि कंपनी ने 5000 शेयर इशू किया जो 10 रुपए का था, प्रीमियम था 2 रुपए और प्रीमियम किस पे पेबल था, एप्लीकेशन पे. यानी 5 रुपीज एप्लीकेशन पे है तो 2 रुपीज फॉर प्रीमियम एंड 3 रुपीज ऑन द शेयर, अलॉटमेंट पे 5, बैलेंस ऑन कॉल, विच वॉज ड्यूली मेड, जिसे कॉल्ड अप किया गया. A shareholder to whom, एक shareholder था जिसे कितना allot किया गया था, 100 share. A shareholder who allotted 100 share failed to pay the allotment and call money. उसने allotment नहीं दिया, call नहीं दिया. And his share were forfeited. और उसके share को क्या कर लिया गया, forfeit कर लिया गया. The forfeited share subsequently reissued as fully paid up for rupees 900. और उस forfeited share को फिर से market में reissue कर दिया गया 900 रुपए पे. Pass necessary entries to record the forfeiture and their reissue in the books of the company. आपको journal entry pass करनी है forfeiture की, reissue की, and thereafter you know very well balance amount को हम लोग कहाँ transfer करेंगे, capital reserve में transfer करेंगे. So हम लोग start करते हैं इस questions को. As you can see that how many share company is issued, that is in 100 share को forfeit करना है. तो सिर्फ 100 share से हमें लेना देना है, बाकी share से हमें कोई लेना देना नहीं होगा, ये बात आपको ध्यान रखना. Okay? So, कंपनी कितना शेयर फॉरफिट करी है, 100, और उस पर फेल क्या कर दिया है, अलॉटमेंट एंड कॉल्स. अब आपको सोचो इस क्वेश्चन में अलॉटमेंट पे कितना है 5 रुपीज एंड कॉल्स पे कितना है बैलेंस, बैलेंस इज 2 रुपीज, क्योंकि शेयर था, शेयर की वैल्यू थी 10, जो इशूड था कितने पे, 5000 शेयर इशूड था और शेयर की वैल्यू थी 10 रुपीज, जो कि इशू था एट 2 रुपीज प्रीमियम. कितना रुपए प्रीमियम, 2 रुपीज. तो टोटल इशू प्राइस इज 12, इशू प्राइस विल बी अ 12. एंड उस क्वेश्चन में लिखा गया था कि एप्लीकेशन पे कितना है 5, अलॉटमेंट पे कितना है
फाइव एंड बैलेंस ऑन कॉल्स, तो कॉल्स पे कितना होगा? टू होगा। कैसे? इशू प्राइस इज 12, 5, 5, 10 एंड 2 रुपीज ऑन बैलेंस ऑन कॉल्स। ठीक है, यहां तक मुझे लगता है आपको कोई डाउट नहीं होना चाहिए। अब इसके बाद की बात करते हैं। इफ यू आर फोकस ऑन द अदर थिंग्स, सो यू कैन सी दैट कि 5 रुपए में 2 रुपए प्रीमियम का है और 3 रुपए शेयर का। और जो शेयर होल्डर है, जितना शेयर हम फॉरफीट कर रहे हैं, हाउ मेनी शेयर फॉरफीटेड बाय अस, शेयर हम फॉरफीट कर रहे हैं, दैट इज 100 शेयर, 100 शेयर हम फॉरफीट कर रहे हैं। जब हम फॉरफीट करेंगे 100 शेयर, तो उसने क्या क्या नहीं दिया? अलॉटमेंट नहीं दिया, कॉस्ट नहीं दिया। क्या अलॉटमेंट एंड कॉस्ट में प्रीमियम है? नो सर। इट मीन्स बंदे ने प्रीमियम या शेयर होल्डर ने प्रीमियम दे दिया है, एप्लीकेशन दिया इसका मतलब प्रीमियम दिया। तो उसकी जर्नल एंट्री क्या होगी? When any share issued at premium and the premium amount is received, in situation the journal entry is related to the forfeiture is share capital account debit to share forfeiture to call scenario, and call scenario की जगह आप लोग वो वैल्यू भी लिख सकते हैं जहां पे पैसा नहीं मिला, जैसे एप्लीकेशन भी अलॉटमेंट भी लिख सकते हैं, कॉल्स भी लिख सकते हैं। उसको भी मैं बताऊंगा ये जर्नल एंट्री कब होगी, व्हेन कॉल्स इन अकाउंट इज ओपन। और कभी कभी आप ये भी कर सकते हो कि जब कॉल्स इन अकाउंट ओपन ना हो, सो इस सिचुएशन में एंट्री हो जाएगी शेयर कैपिटल डेबिट शेयर फॉरफीचर टू शेयर अलॉटमेंट, क्योंकि उसने अलॉटमेंट नहीं दिया और क्या नहीं दिया, टू शेयर कॉल्स नहीं दिया। तो कॉल्स इन एरर की जगह ये दोनों वैल्यू को प्लेस कर देंगे। अब रही बात कैपिटल में, तो कितने शेयर्स को फॉरफीट करना है? फॉरफीट करना है नॉट 5000 शेयर, हमें फॉरफीट कितना करना है? फॉरफीटेड शेयर इज फॉरफीटेड शेयर इज 100, सो हमें 100 शेयर को फॉरफीट करना है। सो 100 शेयर पे हमने कितना डिमांड किया था? 10 रुपीज, सो द वैल्यू इज 1000। फॉरफीचर कितना नहीं मिला, कितना मिला, कितना मिले से बढ़िया है कितना नहीं मिला ये फाइंड आउट कर लेना। कितना? 5 and 2, 7 नहीं मिला, एंड फॉरफीचर में तब कितना होगा? 300, क्योंकि 3 रुपीज ही शेयर का था, तो शेयर को ही काउंट करेंगे, बाकी वैल्यूज को काउंट नहीं करेंगे। अगर हम कॉल्स इन अकाउंट ओपन नहीं करते हैं, तो सिचुएशन में एंट्री क्या होगी? कॉल्स इन शेयर कैपिटल अकाउंट डेबिट टू शेयर फॉरफीचर टू शेयर अलॉटमेंट टू शेयर कॉल्स, एंड द अमाउंट इज शेयर कैपिटल में 1000, फॉरफीचर में 300, सेम एज इट इज, बस चेंज कहां होगा? अलॉटमेंट एंड कॉल्स में। कितना पैसा अलॉटमेंट पे एरियर हुआ है? 500। यस सर। हाउ वी गॉट इट? 100 शेयर पे कितना? 5 रुपीज, एंड कॉल्स पे कितना एरियर हुआ है? 100 into 2 यानी कि 200। सो यू कैन सी दैट 1000 and 1000, एंड आफ्टर दैट कंपनी ने क्या किया? उस शेयर को रीशू किया। दिस इज एन एंट्री ऑफ द फॉरफीचर when calls in account is open and when calls in account is not open, and जब हम reissue करेंगे तो reissue करने की entry क्या होती है? bank account debit to share capital। but इस question में कहा हुआ है कि according to the question his share were forfeited and the forfeited share were subsequently reissued as fully paid up for ₹900, यानी उसे reissue किया गया 900 रुपए में। तो जब हम 900 पे reissue करेंगे और share कितने का है? 2 share capital, share है 1000 का। So 100 rupees will be taken as the discount and discount value will be adjusted to the forfeiture. So the entry of the free issue is bank account debit, share forfeiture account debit to share capital and the value is 100. And after that, ye forfeiture ho gaya, ye reissue ho gaya, and thereafter you know very well, the balance in share forfeiture account. Forfeiture mein kitna balance tha? 300. Kitna adjust ho gaya at the time of the reissue is 100. And the balance amount will be transferred to the capital reserve. So the entry is शेयर फॉर फ्यूचर अकाउंट डेबिट टू कैपिटल रिजर्व, इज दैट क्लियर? एंड द वैल्यू इज 300 माइनस 100 इक्वल्स टू 200। ओके, सो प्लीज नोट डाउन दिस सॉल्यूशन इन अ कॉपी प्रॉपरली, एंड आफ्टर दैट इसका सही आंसर है 200 रुपीज अमाउंट ट्रांसफर टू द कैपिटल रिजर्व। एंड आफ्टर दैट वी आर मूविंग टू द नेक्स्ट क्वेश्चन, and next question is related to the also the forfeiture and reissue of the share. देखिए कुछ चीजें ऐसी होती हैं जो कि आपके सिर्फ कॉमन सेंस पे डिपेंड करती है, कि अगर क्वेश्चन में कुछ नहीं कहेगा, अगर क्वेश्चन में ये नहीं बताया है कि आपको कॉल्स इन अकाउंट ओपन करना है कि नहीं ओपन करना है, तो उस सिचुएशन में यू हैव ऑप्शन, आप कॉल्स इन अकाउंट ओपन करो या ना करो, इट इज डिपेंड टोटली डिपेंड ऑन यू।
आप पे ये पूरी तरह से डिपेंड करेगा। इसको लेकर कोई मैंडेटरी रूल्स एंड रेगुलेशन नहीं है कि आपको ओपन करना है कि नहीं ओपन करना है। ओके, सो लेट्स मूव टू द नेक्स्ट क्वेश्चन। सो द नेक्स्ट क्वेश्चन इज क्वेश्चन नंबर 38। ये शॉर्ट शॉर्ट क्वेश्चंस आपको फॉर फ्यूचर, री इशू, कैपिटल रिजर्व, इन सबको लेकर काफी हेल्पफुल करेंगे, ठीक है? क्वेश्चन नंबर 38। इफ यू आर टॉकिंग अबाउट द क्वेश्चन नंबर 38, तो द क्वेश्चन नंबर 38 इज गुप्ता लिमिटेड फॉरफीटेड 5 शेयर ऑफ ₹10 ईच इशूड एट 10% प्रीमियम ऑफ अलॉटेड टू घनश्याम ₹9 कॉल्ड अप ऑन विच ही डिड नॉट पे द अलॉटमेंट इंक्लूडिंग प्रीमियम ऑफ ₹3 एंड फर्स्ट कॉल ऑफ ₹2। आउट ऑफ दीज 3 शेयर वेर इशूड टू राम एज फुली कॉल्ड अप फॉर ₹8 पर शेयर एंड 1 शेयर टू मुकुल एज फुली पेड अप फॉर ₹12 एंड 1 शेयर टू जगदीश एज फुली पेड अप फॉर ₹5 एट डिफरेंट इंटरवल्स ऑफ टाइम प्रिपेयर नेसेसरी जर्नल एंट्री। तो बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 38 कह रहा है गुप्ता लिमिटेड ने 5 शेयर फॉरफिट किए जो कि ₹10 10% प्रीमियम पे इशूड थे, जिसपे नॉन पेमेंट लिखा था अलॉटमेंट ₹3 जिसमें प्रीमियम इंक्लूड था एंड फर्स्ट कॉल ऑफ ₹2 आउट ऑफ दीज 3 शेयर। ठीक है, यानी कि इसके बाद अगर हम थोड़ा सा ध्यान दें तो वी कैन से दैट पहले हम फॉरफिट कर लेते हैं एंड प्रीमियम अमाउंट इज नॉट रिसीव्ड, सो द एंट्री इज शेयर कैपिटल अकाउंट डेबिट सिक्योरिटी प्रीमियम रिजर्व अकाउंट डेबिट टू शेयर फॉर फ्यूचर अकाउंट टू कॉल्स इन एरी। ओके, कितने शेयर फॉरफीट किए गए? 5 शेयर और उस पर कॉल्ड अप कितना किया गया था? ओनली 9 लिखा है, 9 कॉल्ड अप, तो 9 5 45। प्रीमियम कितना था? 10% प्रीमियम, तो 10 का 10% इज 1, सो 5 शेयर का ₹1 प्रीमियम हो गया, सो ₹5 फॉर प्रीमियम। फॉर फ्यूचर में क्या लिखते हैं? कितना मिला, बट अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन इसमें लिखा हुआ है ऑन विच ही डिड नॉट पे, इस पर क्या क्या नहीं मिला? डिड नॉट पे अलॉटमेंट एंड फर्स्ट कॉल, तो ₹5 इस पर नहीं मिला। कितने शेयर पे? 5 शेयर पे 25, सो 50 में 25 नहीं मिला तो 25 मिल गया होगा। 5 कैसे? ₹3 फॉर अलॉटमेंट एंड ₹2 फॉर कॉल्स। उसके बाद लिखा है उसके बाद मैंने उसमें से कुछ शेयर यानी 5 शेयर में से मैंने 3 शेयर्स जो थे वो राम को इशू किए और 1 शेयर किसको इशू किया? मुकुल को शेयर इशू किया। तो 3 शेयर किसको इशू किया? टू मुकुल, सॉरी टू राम एंड 1 शेयर टू, 1 शेयर किसको इशू किया गया? टू मुकुल, मुकुल को इशू किया गया। यानी जब हम 3 शेयर राम को इशू करेंगे तो कितने पर इशू किया गया अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन? एज फुल्ली कॉल्ड अप फॉर ₹8, 8 पर इशू किया गया, सो द एंट्री विल बी बैंक अकाउंट डेबिट टू शेयर कैपिटल। 3 शेयर, 1 शेयर कितने का है? फुल्ली कॉल्ड अप यानी ₹10 का, ₹30 का हो गया। कितने पर इशू किया गया? ₹8 पे एंड द वैल्यू ऑफ द शेयर रिसीव्ड इज 24 एंड शेयर फॉर फ्यूचर की वैल्यू कितनी होगी? इज 6 एंड 1 शेयर टू मुकुल, 1 शेयर किसको इशू किया गया? मुकुल को, सो द एंट्री इज बैंक अकाउंट डेबिट टू शेयर कैपिटल। कितने पे इशू किया गया? 1 शेयर जो मुकुल को इशू किया गया है वो है ₹12 पे, यानी कि प्रीमियम पे। ध्यान से देखिएगा, बहुत इजी क्वेश्चन है, बहुत ही टफ क्वेश्चन नहीं है, और उसको हम बोलेंगे टू सिक्योरिटी प्रीमियम। 1 शेयर कितने का था? ₹10 का, और 1 शेयर की प्रीमियम कितना था? ₹2। सो 1 of 10 is 10 एंड 1 into 2 12, यानी इशू कितने पे हुआ? 12 पे, यानी ये इशू किया गया 8 पे और ये इशू किया गया 12 पे, यानी ₹2 फॉर प्रीमियम। नेक्स्ट इज एंड 1 to Jagdish एज फुल्ली पेड अप फॉर ₹5 एट डिफरेंट टाइम, और एक और शेयर जो बचा हुआ था, टोटल शेयर कितना फॉरफिट हुआ था? 5, जिसमें 3 शेयर राम को, 1 शेयर मुकुल को, और अभी कितने शेयर बचे हैं? एक और बचा हुआ है, तो एंट्री नंबर 4 इज 1 शेयर टू
वंस अगेन इज द नेक्स्ट शेयर होल्डर इज जगदीश, और उसको भी कितने पे इशू किया गया है, 5 पे। तो जब जगदीश को शेयर इशू करेंगे तो वहां पर लिख रहा है कि हमने कितने पे इशू किया गया, 5 पे। तो उसकी जन एंट्री होगी बैंक अकाउंट डेबिट शेयर फॉर फ्यूचर डेबिट टू शेयर कैपिटल। अब यू कैन सी दैट वन शेयर कितने पे इशू हुआ, 5 पे। शेयर था कितने का, 10 रुपए का, बाकी कितना हो गया, 5 रुपए फॉर फ्यूचर से एडजस्ट हो गया। अब आपके मन में प्रश्न आ रहा होगा कि सर प्लीज टेल मी कि व्हाट इज द अमाउंट ट्रांसफर टू द कैपिटल रिजर्व, क्योंकि पहली एंट्री फॉर फ्यूचर, दूसरी, सेकंड, थर्ड एंड फोर्थ, दोज एंट्रीज विच आर रिलेटेड टू द अमाउंट ट्रांसफर टू द कैपिटल रिजर्व। सो एंट्री नंबर फिफ्थ विल बी अ अमाउंट ट्रांसफर टू द कैपिटल रिजर्व, हम कैपिटल रिजर्व में अमाउंट को ट्रांसफर करेंगे। An amount transferred to the capital reserve will be a yes. कैसे find out करेंगे? आपको कितना profit हुआ था for future पे, 25, और आपने कितना reissue की, reissue पे कितना कितना use कर लिया, 6, 16 and 21. यानी 25 में से आपने 21 रुपीज issue, मतलब क्या कर लिया, use कर लिया। अभी आपके पास कितना बचा है, 4 रुपीज। So the 4 रुपीज will be transferred to the, is that clear? 25 is a forfeiture, जिसमें से आपने इशू कर लिया 6, 16 एंड 5, 21, 4 रुपीज अ बैलेंस बचा एंड इट विल बी ट्रांसफर टू द कैपिटल रिजर्व, शेयर फॉरफीचर डेबिट टू कैपिटल रिजर्व, एंड दिस विल बी नोन एज द 4 रुपीज फॉर द कैपिटल रिजर्व। सिंपल सर, क्योंकि एट द टाइम ऑफ द फॉरफीचर हमें फायदा कितना हुआ था, 25, और इशू के टाइम हमने कितना एडजस्ट कर लिया, 6, 16 एंड 5, 21, सो बचा कितना, 4 rupees which will be transferred to the capital reserve. So this is a solution of question number 38. Please note down this solution in your copy properly. Okay. And after that we are moving to the next question. Let's we move to the next question which are also related to the फॉर फ्यूचर एंड री इशू ऑफ द शेयर, एंड यू कैन सी दैट चाहे शेयर किस पे भी री इशू हो, पार पे हो, प्रीमियम पे हो या डिस्काउंट पे हो, ऑल सिचुएशन पे वी हैव टू फोकस ऑन द फॉर फ्यूचर अमाउंट। अगर फॉर फ्यूचर से अगर हमें पैसे को एडजस्ट करना है तो हम उसको एडजस्ट करने के बाद द बैलेंस अमाउंट लेफ्ट इन द फॉर फ्यूचर अकाउंट इट विल बी ट्रांसफर टू द शेयर कैपिटल रिजर्व अकाउंट। एक सिचुएशन यहां बनती है, वो लिख लो अपने कॉपी में, नोट कर लीजिए आप लोग सब लोग। व्हेन कंपनी रीशूड पार्ट ऑफ द फॉरफीटेड शेयर, समटाइम्स कंपनी रीशूड नॉट ऑल द फॉरफीटेड शेयर। इन दिस सिचुएशन कंपनी क्या करती है, कुछ ही शेयर, पार्ट ऑफ द रीशूड शेयर ही क्या करती है, मार्केट में रीशू करती है, एंड इट विल बी नोन एज द व्हेन कंपनी रीशूड पार्ट ऑफ द फॉरफीटेड शेयर। फॉर एग्जाम्पल कि सपोज कंपनी ने फॉरफीट किया शेयर, फॉरफीटेड शेयर है कंपनी का 1000, और कंपनी ने उसमें से कितना शेयर रीशू किया, reissued share will be a 90. So you can see that company ने total share market में reissue नहीं किया। In this situation, amount transferred to capital reserve will be become a difficult. It means कि जब company forfeit करती है 100 share और उसमें से reissue करती है only 90 share, इस situation में company क्या करती है, थोड़ा सा सोचती है company, थोड़ा सा कैपिटल रिजर्व फाइंड आउट करने के लिए फॉर्मूला यूज करती है, बेसिकली हम ये कह सकते हैं। सो दिस इज अ सिचुएशन, व्हाट इज अ सिचुएशन, व्हेन कंपनी रीशूड पार्ट ऑफ द फॉरफिटेड शेयर, इसको ये भी बोल सकते हैं, या फिर इन अदर वर्ड्स वी कैन से दैट व्हेन रीशूड शेयर आर लेस देन फॉरफिटेड शेयर, यानी जब कंपनी का जो रीशूड शेयर होता है
वो फॉरफिटेड शेयर से क्या होता है, कम होता है। जैसे यू कैन सी दैट 100 शेयर फॉरफिट हुआ लेकिन कंपनी ने रीइशू कितना किया, ओनली 90 शेयर, एंड दिस सिचुएशन विल बी नोन एज व्हेन कंपनी रीइशूड पार्ट ऑफ द फॉरफिटेड शेयर। इन दिस सिचुएशन कंपनी कैसे फाइंड आउट करती है, अमाउंट ट्रांसफर टू कैपिटल रिजर्व। इस सिचुएशन में कंपनी कैपिटल रिजर्व फाइंड आउट करने के लिए ये फॉर्मूला यूज करती है, एंड द फॉर्मूला इज अमाउंट ट्रांसफर टू कैपिटल रिजर्व इक्वल्स टू टोटल फॉरफिटेड अमाउंट, जिसे हम कह सकते हैं टोटल फॉरफिटेड अमाउंट, इट इज एन अमाउंट, ओके, एंड डिवाइडेड बाई टोटल फॉरफिटेड शेयर, यानी टोटल फॉरफीचर अमाउंट, यानी जब हमने फॉरफीट किया शेयर को तो कितना हमें पैसा फॉरफीचर अकाउंट में क्रेडिट किया, एंड टोटल फॉरफीटेड शेयर मतलब जैसे 100 शेयर फॉरफीट किया और 100 शेयर को फॉरफीट करने पे हमें कितना फॉरफीचर अमाउंट क्रिएट हुआ, मल्टीप्लाइड बाई रीइशूड शेयर, उसको मल्टीप्लाई करेंगे किससे, रीइशूड शेयर से, एंड आफ्टर डेट माइनस अमाउंट यूटिलाइज एट द टाइम ऑफ रीइशू, उसमें से हम क्या माइनस कर देंगे, वो अमाउंट जो हम यूटिलाइज कर चुके हैं एट द टाइम ऑफ रीइशू। सो बेसिकली व्हाट इज द फॉर्मूला ऑफ अमाउंट ट्रांसफर टू कैपिटल रिजर्व, द फॉर्मूला इज टोटल फॉरफिटेड अमाउंट डिवाइडेड बाय टोटल फॉरफिटेड शेयर मल्टीप्लाइड बाय रीइशू शेयर माइनस अमाउंट यूटिलाइज एट द टाइम ऑफ रीइशू। इज दैट क्लियर? सो दिस इज अ फॉर्मूला ऑफ अमाउंट ट्रांसफर टू कैपिटल रिजर्व व्हेन कंपनी रीइशूड पार्ट ऑफ द फॉरफिटेड शेयर। So let's we take the one example, okay, so the question is X company limited forfeited 100 share issued at 10 each for non-payment of call money ₹6, यानी एक्स कंपनी लिमिटेड ने 100 शेयर फॉरफीट किया जो इशू किस पे था, ₹10 पे, और किस लिए फॉरफीट कर लिया, फॉर नॉन पेमेंट ऑफ कॉल मनी, क्योंकि उस पे हमने क्या पे नहीं किया है, कॉल मनी पे नहीं किया है, कितने रुपए का, ₹6 का, ओके। आउट ऑफ देम या आउट ऑफ विच ओनली 60 शेयर reissued to Ram at the rate of 8 per share, और उसमें से हमने केवल कितने शेयर इशू किए गए हैं, 60 शेयर इशू किए गए, यानी 100 शेयर कंपनी ने फॉरफीट किया जबकि रीइशू कितना किया, सिर्फ 60 शेयर, आउट ऑफ देम आउट ऑफ विच ओनली 60 शेयर विल बी रीइशू टू द राम एट द रेट ऑफ 8 एज फुल्ली पेड अप। फुल्ली पेड अप का मतलब होता है कि कंपनी ने ये एज्यूम कर लिया कि हम ₹10 पे ही रिकॉल करेंगे, कंपनी उस शेयर का वैल्यू कितना मानेगी, ₹10 ही मानेगी। तो पहली एंट्री आपको पता ही है किसकी होगी, फर्स्ट एंट्री विच आर रिलेटेड टू द फॉरफीचर, सो फॉरफीचर की एंट्री क्या होती है, देन अमाउंट ऑफ द फॉरफीचर एंट्रीज विच आर रिलेटेड टू द फॉरफीचर विल बी अ, एंट्री क्या होगी फॉरफीचर की, थोड़ा सा अगर डाउट ना हो तो आपको पता ही है, दैट इज शेयर कैपिटल डेबिट टू शेयर फॉरफीचर टू कॉल्स इन एरियर। कंपनी कितना शेयर फॉरफिट कर रही है, 100, कितना शेयर फॉरफिट करी है, 100, और उस पर कॉल्ड अप कितना है, 10। नॉन पेमेंट ऑफ कॉल मनी इज ₹6, तो कितना नॉन पेमेंट है, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, एरियर, सो दिस इज 600। सो यू कैन सी दैट हमने कितना मांगा था, 100,000, उसमें से कितना नहीं मिला, 600, तो कितना मिल गया होगा, 400, एज सिंपल एज दैट। नंबर सेकंड, आफ्टर फॉरफीचर के बाद हम क्या करेंगे, शेयर को रीइशू करेंगे, एंड रीइशू की एंट्री क्या होगी, बैंक अकाउंट डेबिट टू शेयर कैपिटल, दैट क्लियर। कितना शेयर इशू करें, ओनली 60 शेयर, और 60 शेयर को क्या मान लें, फुल्ली पेड अप, फुल्ली पेड अप मतलब ₹10 का शेयर है, 600, और कितने पे इशू करें, ₹8 पे, तो 600 इंटू 8, 480, यानी 600 का शेयर कितने पे इशू करें, 480 के, और बाकी हम पैसा किससे एडजस्ट कर लेंगे, टू शेयर फॉर फीचर्स, यानी ₹120 एडजस्टेड टू द
फीचर, एंड 480 कैसे आया, 60 रुपीज का एक शेयर है जिसपे पेड अप कितना है 8। ओके, एंड नाउ एट लास्ट हम क्या करेंगे, अमाउंट निकालेंगे, अमाउंट ट्रांसफर टू कैपिटल रिजर्व। सो अकॉर्डिंग टू द फॉर्मूला यू कैन सी दैट द फॉर्मूला इज अमाउंट ट्रांसफर टू कैपिटल रिजर्व के लिए हम लोग क्या करते हैं, फॉर्मूला यूज करते हैं। द फॉर्मूला इज टोटल फॉरफीटेड अमाउंट डिवाइडेड बाई टोटल फॉरफीटेड शेयर। सो टोटल फॉरफीटेड अमाउंट इज 400 एंड टोटल फॉरफीटेड शेयर विल बी अ हाउ मेनी शेयर फॉरफीटेड बाई कंपनी 100 मल्टीप्लाइड बाई रीशूट शेयर। रीशूट शेयर कितने हुए, ओनली 60। फिर से एक बार देख लेते हैं, कंपनी ने फॉरफीट कितना किया 100 शेयर, उस 100 शेयर को फॉरफीट करने पे कंपनी को फॉरफीचर मनी कितनी मिली 400 एंड रीशू कितना किया कंपनी ने, रीशू कर कितना किया शेयर कंपनी ने 60। ब्रैकेट माइनस अमाउंट यूटिलाइज एट द टाइम ऑफ रीशू। रीशू के टाइम कोई पैसा यूटिलाइज हुआ है, यस सर। रीशू के टाइम कितना रुपए यूज हो गया है 120 एंड दिस वैल्यू विल बी ट्रांसफर टू द अमाउंट ट्रांसफर टू कैपिटल रिजर्व। और इस पैसे को हम कहां ट्रांसफर कर देंगे, कैपिटल रिजर्व में ट्रांसफर कर देंगे, एज सिंपल एज दैट। तो आप यू कैन सी दैट 400 डिवाइड बाई 100 उसकी वैल्यू आएगी 240, 240 माइनस 120 एंड द अमाउंट ट्रांसफर टू द कैपिटल रिजर्व इज 120 एंड एंट्री क्या पास होगी, एंट्री विल बी एंट्री नंबर 3 शेयर फॉर फ्यूचर अकाउंट डेबिट टू कैपिटल रिजर्व विल बी अ 120। हाउ वी कैन फाइंड इट, एक बार फिर से रिवाइज कर लेते हैं, रिकॉल कर लेते हैं। दिस इज अ सिचुएशन, ये क्वेश्चन जो किससे रिलेट करता है, व्हेन कंपनी रीशूट पार्ट ऑफ द फॉरफिटेड शेयर। कंपनी ने फॉरफिट कितना किया था, ओनली 100 शेयर, जबकि उसमें से रीशू कितना कर रहा है, ओनली 60 शेयर। सो दिस इज अ सिचुएशन जहां पे कंपनी पूरा शेयर रीशू नहीं कर रही है, यहां पे कंपनी क्या कर रही है, कुछ ही शेयर मार्केट में रीशू कर रही है। और जब कंपनी कुछ ही शेयर मार्केट में रीशू करती है, इस सिचुएशन में कंपनी क्या करती है, अमाउंट ट्रांसफर टू कैपिटल रिजर्व फाइंड आउट करने के लिए फॉर्मूला यूज करते हैं। द फॉर्मूला इज टोटल फॉरफिटेड अमाउंट डिवाइडेड बाय टोटल फॉरफिटेड शेयर इनटू रीशू शेयर माइनस अमाउंट यूटिलाइज एट द टाइम ऑफ रीशू। अब कंपनी ने पहले फॉरफिट किया, एट द टाइम ऑफ फॉरफिटर कंपनी को कितना पैसा मिला 400, कितना शेयर फॉरफिट किया 100, जब रीशू किया तो कंपनी ने कितना पैसा रीशू के टाइम एडजस्ट कर लिया 120, कितना शेयर रीशू किया 60। तो इन्फॉर्मेशन के बेसिस पे वी फाइंड आउट द अमाउंट ट्रांसफर टू कैपिटल रिजर्व एंड अमाउंट ट्रांसफर टू कैपिटल रिजर्व इज टोटल फॉरफिटेड अमाउंट, टोटल फॉरफिटेड अमाउंट इज 400, टोटल फॉरफिटेड शेयर इज 100 इंटू रीशू शेयर, कंपनी ने कितने शेयर इशू किए 60। तो इसको सॉल्व किया तो वी फाइंड आउट द 240 एंड 240 माइनस 120 इक्वल्स टू 120 एंड दिस मनी विल बी ट्रांसफर टू द कैपिटल रिजर्व। इज दैट क्लियर, सो प्लीज नोट डाउन this example question in your copy properly, because this question is related to the very difficult and very popular question when company reissued part of the forfeited share. Okay, so you can see that in today's video we will discuss a lots of cases and provision regarding the forfeiture and reissue of the share. बेसिकली वेन वी आर टॉकिंग अबाउट दी फॉरफीचर ऑफ द शेयर, सो उसमें हम लोग दो चीजें देखते हैं, शेयर इशूड है पार पे के प्रीमियम पे, पार पे इशू है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, सिंपल सी एंट्री होती है। बट वेन कंपनी इशूड शेयर इशूड एट प्रीमियम एंड द प्रीमियम अमाउंट इज नॉट रिसीव, इन दिस सिचुएशन कंपनी हैव अ रिस्पॉन्सिबिलिटी टू कैलकुलेट कि प्रीमियम का पैसा मिला है कि नहीं मिला है। अगर मिला है तो सिंपल सी एंट्री होगी जस्ट लाइक अ पार, एंड वेन प्रीमियम अमाउंट इज नॉट रिसीव in situation we pass the another entry by debiting a security premium reserve at the time of the forfeiture of the share, and after that at the time of the reissue we are thinking about that ki company ne share issue kiya kiste par pe premium pe ke discount pe, and after reissue of the share company kya find out karti hai ki company ne pura share issue kar diya hai ki part of the share issue kiya. Agar pura share issue kiya hai to seedhe aap minus kar doge टोटल फॉरफिटेड मनी में से, माइनस कर दोगे अमाउंट यूटिलाइज एट द टाइम ऑफ द रीशू, तो आप फाइंड आउट कर लोगे इजिली अमाउंट ट्रांसफर टू कैपिटल। बट व्हेन कंपनी रीशूट पार्ट ऑफ द फॉरफिटेड शेयर, इन दिस सिचुएशन कंपनी को फाइंड आउट करना पड़ेगा, क्या फाइंड आउट करना पड़ेगा, द अमाउंट ट्रांसफर टू कैपिटल रिजर्व ऑन द बेसिस ऑफ गिवन फॉर्मूला।
एंड द फॉर्मूला इज टोटल फॉरफिटेड अमाउंट डिवाइडेड बाय टोटल फॉरफिटेड शेयर इनटू रीइशू शेयर माइनस अमाउंट यूटिलाइज एट द टाइम ऑफ द रीइशू। और ये जो क्वेश्चन आपको मैंने अभी कराया, दिस क्वेश्चन इज टोटली बेस्ड ऑन द व्हेन कंपनी रीइशूड पार्ट ऑफ द फॉरफिटेड शेयर। इज दैट क्लियर? सो आई होप टुडे वी क्लियर्ड ऑल द टॉपिक्स वेरी इजिली। Apart from this, if you have any kind of suggestion regarding this video, please ask in the online classes as well in the WhatsApp group. Aaj ke liye itna hi. Thank you. Thanks a lot and take care.